हाय फ्रेंड्स, ये है पान के पौधे की बेल, जिसे घर में लगाना काफ़ी शुभ माना जाता है। इसे लोग पूजा में भी चढ़ाते हैं और खाने के भी काम आता है। तो मैं इसके कुछ फ़ायदे बताने जा रही हूँ। पाचन तंत्र मजबूत, सांसों की दुर्गंध, मसूड़ों की सूजन और दांत दर्द में ये राहत देता है। कफ दूर करने और गले की खराश को भी ये दूर करता है। कोलेस्ट्रॉल के स्तर को बेहतर बनाता है। तनाव से मुक्ति देता है। दिमाग को ये शांत रखता है। तो आप भी अपने घर में पान की बेल लगाइए और कुछ फ़ायदे